हाय दोस्तों, हम राम प्यारी कुशवाहा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करते हैं। और हमारे चैनल पे नए हों तो लाल बटन को दबाइएगा, सब्सक्राइबर कीजिएगा। और ये देखो हमारे बच्चे मूली खा रहे हैं। ये भी देखो इंदू के पापा मूली खा रहे हैं। आइए श्रीमान जी से निवेदन है, मूली में स्वागत है आपका खाने के लिए। कैसी लग रही है? अच्छी लग रही? बहुत बढ़िया। मीठी है ना? मूली मीठी वाली है। ये देखो हमारे बच्चे भी खा रहे हैं मूली। ये लोग पवन खाई गई मूली। अच्छा, नाम नाम इंदू तुमने भी खा डाली? खा मूली, दे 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 दे। ये देखो मूली के मारे लड़ाई कर रहे दोनों। ये देखो हमारे खेत में, ये देखो हैं बहुत सारी थी, बना के हमने खा डाली कलार के कढ़ाई में। और ये चूल्हे पे और ये बहुत खाते हैं मूली। भैया शादी का टाइम आ गया, रोने का दिन आ गया। जो प्यार करता है वो रोमन लागे हुए हैं, कौना कौनो पेड़ खाले बैठे। ये देखो धूप हमारे यहाँ निकली है दोस्तों। और आदमी इनके बना पवन का बना दे। देखो हमारी बैग कितनी बढ़िया रहा है। बैग तुम्हारी फट गई, खराब हो गई। इसमें ये है चिमटे, चिमटे हैं इंदू। ये देखो या घड़ी देखिए, आप पता नहीं कब जमा रखी है ना। बहुत मजबूत है जो थक गई दोस्तों। क्या करें क्या न करें, इसलिए नींद भी क्या करें, पैसे हैं नहीं हमारे पास तो कहाँ से लाएं, तो चलता रहता है दोस्तों। हमारी फुलवरिया देख लीजिए दोस्तों, और इसमें कितनी सी घास हो गई है, इसको कौन साफ करे। मेरा तो मन नहीं करता है साफ करने के लिए। और मूली कौन कौन खाएगा उसको? मूली भी खा रहे हैं, खा के देखो सबसे मोटी मूली कौन खाएगा? ये देखो दोस्तों टूट गई मूली यहाँ पे से। ये देखो यहाँ से मूली इतनी टूट गई है। बहुत बढ़िया मूली देखो, और इतनी बड़ी निकलती है मूली। हमारे सभी खेत में बहुत सारी थी, तो उखाड़ के हमने सब्जी बना के खा डाली। और इतनी सारी है वो भी टूट गई है। अब किस किस को मूली खाना अच्छा लगता है दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हम राम प्यारी कुशवाहा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करते हैं। और सब्सक्राइब लाइक नहीं किया है, नया वीडियो आप तक पहुंच सके।